हमारे चैनल अलीगढ़ बजीज एंड पेंचेस को बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद ये बेल आइकन आएगा, उसको क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद आपको हमारी हर एक लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिलती रहेगी। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड नमस्कार। आसम खान हाजिर है नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो चिक्स के ऊपर है। तो मैं आपको आज बताऊंगा कि पैरट वैरायटीज़ में जो लव बर्ड, बजीज और कॉकटेल, ये तीन तरह के जो परिंदे हैं, इनके चिक्स को हम कब और कैसे अलग करें। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, गर्मी पड़ रही है और अच्छी खासी गर्मी शुरू हो चुकी है और आपके बर्ड्स ने भी हाँफना शुरू कर दिया होगा। अगर आपके यहाँ कूलर वगैरह की फैसिलिटी अगर आपने नहीं दी हो तो वैसे भी हर कोई कूलर नहीं लगाता है, तो आपको ख्याल इसका ये करना है, मटकी या बॉक्स में जो भी चिक्स आपके निकल चुके हैं, बजीज के, कॉकटेल के या लवबर्ड के, उनको आपको नीचे उतारना है, नीचे छोड़ना है कॉलोनी में। अगर सेपरेट केज में रखे हुए हैं तो सेपरेट केज में छोड़ दिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि उनकी एज क्या होनी चाहिए और उनको छोड़ना कैसे है। तो कॉलोनी में मैं जाता हूँ अंदर और आपको 1 बाय 1 चिक्स नीचे छोड़ के दिखाता हूँ कि वो कैसे रहते हैं नीचे छोड़ने के बाद, अगर हम जानबूझ के बच्चों को बाहर निकालें। तो आप देख सकते हैं, ये मैं बॉक्स उतार रहा हूँ और इसके अंदर 8 चिक्स थे, जिसमें से 4 बाहर आ चुके हैं और ये 4 बचे हैं। पहला चिक्स देखिए, इसको मैं नीचे छोड़ता हूँ। ये अभी सेल्फ नहीं हुआ है, इस बहाने सेल्फ हो जाएगा। ये देखें आप इसको। ये दूसरा, देखिए इसने तो फ्लाई करना भी शुरू कर दिया। तो दोस्तों, ये बिल्कुल फिट हैं बाहर निकलने के लिए, इनको हम बाहर छोड़ सकते हैं। ऐसा कोई चक्कर नहीं है कि दूसरे मारें। इतने बड़े बच्चों को दूसरे पेरेंट्स जो होते हैं वो नहीं मारते। मेरे यहाँ तो बिल्कुल ही नहीं मारते। औरों के मैंने शिकायत सुनी है कि बच्चे छोड़ दो बाहर तो मारते हैं, मेरे यहाँ बिल्कुल नहीं मारते। ये आपके सामने है और देखिएगा, कोई भी नया तोता नीचे उतर के नहीं आएगा इनको परेशान करने के लिए। तो दोस्तों, इनकी सेहत देखिए, माशाल्लाह बिल्कुल बड़े लग रहे हैं देखने में ये, और बहुत अच्छी सेहत है माशाल्लाह। मेरे यहाँ बहुत अच्छी सेहत रहती है। ये देखें, एक ने फ्लाई करना भी शुरू करा है और एक गिर गया। तो इसकी ये फर्स्ट फ्लाई है। फर्स्ट और सेकंड फ्लाई में तो हर परिंदा गिरता है। अब ये उड़ना सीखेगा, ये इंशाल्लाह 2-3 दिन के अंदर बिल्कुल फिट हो जाएगा ये उड़ने के लिए। ये देखें, ये देखिए खाना भी शुरू कर रहा है। ये कोशिश कर रहा है नीचे दाना उठाने की, लेकिन दाना मिल नहीं रहा है इसको। ये देखिएगा, ये माशाल्लाह देखिए सेकंड फ्लाई इसकी, ये देखिए सामने। तो अभी तो ये बॉक्स के अंदर था, अब देखिए बाहर छोड़ दिया तो उड़ना भी शुरू कर दिया। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि जो बॉक्स में गर्मी थी उसकी चपेट में नहीं आएगा अब ये देखिए हाँफ कितना रहा है ये। तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गर्मी पड़ना शुरू हो चुकी है। वैसे मैंने अभी गर्मी से बचाने का इंतज़ाम नहीं करा है। अभी 1-2 दिन के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से बजीज, कॉकटेल, लवबर्ड, जावा फिन जो भी परिंदे पाल रखे हैं उनको कैसे बचाना है। तो अभी आप देखिए माशाल्लाह इसकी साइज़ देखिए, इसका क्या ज़बरदस्त साइज़ है। लग ही नहीं रहा कि पट्ठा है, ये अभी निकल कर आया। साइज़ देखें इसका माशाल्लाह। मार्केट में इस तरीके के मैं पट्ठे ढूंढता हूँ अपने पास रखने के लिए, मुझे मिलते नहीं हैं। तो मैं इस तरीके के बच्चे मैं ढूंढना चाहता हूँ, मार्केट में मिल जाएं कहीं, तो जनाब मिलते नहीं है। देखें हेल्थ देखें इसकी, फैट देखें इसके ऊपर कितना अच्छा फैट आया है अभी। तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त सेहत है इसकी, और अभी तो इस साइज़ और पकड़ेगा अभी ये देखें इसका पेरेंट्स आ चुके हैं। देखिए इन्नर आया था ये अभी इसको दाना खिलाने के लिए। तो ज़रूरी नहीं है कि आपके यहाँ बच्चों को मारें, तो आप छोड़ सकते हैं और इनको फीड कराना इनके पेरेंट्स सिखाते हैं। सामने देखें आप, नर आ चुका है और उसको फीड दे रहा है। हाथ के हाथ 1 मिनट के अंदर आ गया सामने। तो इस तरीके से आप छोड़ दिया करें, डरा मत करा करें, क्योंकि जब बच्चे नीचे जल्दी उतर जाते हैं तो उनके पेरेंट्स उनको खिलाते रहते हैं जब तक बच्चा खुद खाना ना सीखे, और इस बहाने बच्चे दूसरों को देख देख के जल्दी खाना सीख जाते हैं। तो आप देखें, इनको पहचान होती है पेरेंट्स को अपने बच्चों की। ये देखिए
चौथा चिक्स है। इसका साइज़ कम है, अभी छोटा है अभी ये। तो आप देखें, आप सोच रहे होंगे कि ये तो निकलने लायक ही नहीं है, लेकिन जनाब इसके पर आ चुके हैं। ये वाकई अभी निकलने लायक नहीं है। अगर सर्दी का मौसम होता तो गर्मी का मौसम है, अगर आपके पास इतने बड़े चिक्स हैं, इतना साइज़ है अगर आपके पास, तो आप उसको बेझिझक बाहर छोड़ दें बेझिझक बिल्कुल। ये 1 हफ्ते के अंदर उड़ना भी सीख जाएगा और बड़ा भी हो जाएगा। ये देखें आप, इसको मैं नीचे छोड़ूंगा, खुद कूद गया ये देखें आप, भागना शुरू करेगा। देखिए भाग भी रहा है ये। उसका मतलब ये बच्चे बिल्कुल बढ़िया हैं, फिट हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप कर दिया करें, बेझिझक, टेंशन न लिया करें, तो आपके बच्चे महफूज रहेंगे, गर्मी से मरेंगे नहीं। तो चलते हैं दोस्तों, अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दें और दुआओं में याद रखें।